दोस्तों, पिछले एपिसोड में आप लोगों ने देखा हावड़ा से रांची तक की मेरी ट्रेन जर्नी की एक्सपीरियंस और रांची में बिताई हुई मेरी पहली दिन की कहानी, जहां पर मैं आप लोगों को लेकर गया था रांची के दो खूबसूरत पॉइंट दसम फॉल्स और पतरातू वैली। और साथ ही आप लोगों को ये भी दिखाया था कि कैसे बाइक या स्कूटी हायर करके आप रांची को एक्सप्लोर कर सकते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने उसका लिंक डाल रखा है, आप लोग चाहे तो जाकर देख सकते हैं। और आज के इस ब्लॉग में मैं आप लोगों को लेकर चलूंगा रांची के और भी कई सारे खूबसूरत वाटरफॉल्स की तरफ, और साथ ही आप लोगों को बताऊंगा यहाँ के लोकल फूड और कल्चर के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। मॉर्निंग एवरीवन, गुड मॉर्निंग फ्रॉम रांची। आज है रांची में मेरा दूसरा दिन। पिछले वीडियो में आप लोगों ने देखा पतरातू वैली और दसम फॉल्स का वीडियोस, तो आज हम लोग जाएंगे कुछ और वाटरफॉल्स की तरफ। बट उससे पहले आज मैं जा रहा हूँ एक और जगह पे, जहाँ पर मैं मिलूंगा अपने एक दोस्त के साथ जो कि खुद रांची के ही रहने वाले हैं, और वो जुड़ा हुआ है एक स्पेशल कॉज के साथ। तो वो स्पेशल कॉज कौन सा है वहाँ जाकर आप लोगों को बताता हूँ। तो चलिए चलते हैं। ये है मेरा दोस्त हरेंद्र, जो रांची के रहने वाले हैं और जुड़े हुए हैं टीम ग्रीन के साथ। तो चलिए बात करते हैं टीम ग्रीन से और सुनते हैं इनकी कहानी। मेरे साथ है टीम ग्रीन के पूरे टीम, तो इनसे जानते हैं कि इनका मोटिव क्या है और क्या क्या ये लोग करते हैं। सर बेसिकली एक टैग लाइन है, शुरू से चलता रहा है, जल ही तो जीवन है। बट अब उसके साथ साथ जल के साथ पेड़ पौधे भी जरूरी है जीवन के लिए। तो टीम ग्रीन रांची झारखंड से स्टार्ट हुआ। 2019 से एक ऑर्गेनाइजेशन है जो पेड़ पौधे लगाने और ग्रीनरी को फैलाने में जुड़ी हुई है। 2019 से 2023 हो चुका है। इस दरमियान हम अब लगभग 18,000 पेड़ इस रांची और अपने झारखंड में लगा चुके हैं। अलग अलग गाँव में हम लोग जाके विजिट करके वहाँ पे ग्रीन केंद्र स्थापित कर रहे हैं, जहाँ के लोगों को मदद कर रहे हैं एम्प्लॉयमेंट्स के लिए। और ग्रीनरी के थ्रू हम लोग बहुत क्लीननेस ड्राइव स्टार्ट करते हैं अपने लोकल एरिया, जैसे डैम्स हो गया। टाइम स्क्वायर न्यूयॉर्क में एक क्लॉक लगा हुआ है, जो क्लॉक रिवर्स में चल रहा है। अभी उस क्लॉक में 6 इयर्स दिखला रहा है। 6 इयर्स ही हम लोग के पास है अर्थ को सेफ रखने के लिए। 6 इयर्स के बाद हमारी जो सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी, ग्लोबल वार्मिंग ज़्यादा बढ़ जाएगा, ग्रीन हाउस गैस ज़्यादा इमिट होने लगेंगे। तो टीम ग्रीन भी इसी मुहिम में लगा हुआ है कि 6 साल के अंदर हम ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि कार्बन फुटप्रिंट कम करें और ऑक्सीजन की लेवल अपने शहर और अपने इंडिया में बढ़ा सके। टीम ग्रीन से जुड़ने के लिए हमारे साथ आप आ सकते हैं। हमारे सोशल मीडिया हैंडल टीम ग्रीन, इंस्टाग्राम पे आप जुड़ सकते हैं। हमारी वेबसाइट है, उस पर आप रजिस्टर करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। देश और पूरे वर्ल्ड में कहीं से भी आप टीम ग्रीन से हमारे साथ जुड़ सकते हैं। गो ग्रीन, जॉइन अस! और इसके बाद हम लोगों ने एक बढ़िया सा ब्रेकफास्ट किया टीम ग्रीन के साथ और निकल पड़े आज के अपने पहले पॉइंट जोना फॉल्स की तरफ। रांची सिटी से जोना फॉल्स का डिस्टेंस है लगभग 40 किलोमीटर। 1 घंटा बाइक चलाने के बाद हम लोग पहुंचते हैं जोना फॉल्स। रांची के लगभग सारे वाटरफॉल में आपको एंट्री फी और पार्किंग फी पे करनी पड़ती है, और यहाँ पर एंट्री फी है 10 रुपए पर पर्सन और पार्किंग फी है 15 रुपए पर बाइक। तो भाई पहुंच गए हम लोग जोना फॉल्स। तो आज का जो फर्स्ट डेस्टिनेशन वो है जोना फॉल्स, और जोना फॉल्स में हम लोग जाएंगे। बट उससे पहले हम लोग यहाँ पर खाना का ऑर्डर दे देते हैं। यहाँ पर बहुत सारे स्टोर्स आपको मिल जाएंगे जहाँ से आप लोग फूड का ऑर्डर दे सकते हैं और घूम के आके आप लोग यहाँ पर लंच कर सकते हैं। तो मैंने चिकन का आइटम के लिए बोला है, चिकन और वेज थाली। मेनू ऑलरेडी आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी। तो ये मेनू है यहाँ का, और जिस होटल में मैं खा रहा हूँ, चलो एक बार उसके अंदर भी आप लोगों को लेके जाता हूँ। तो दोस्तों ये है दीपक होटल, और जहाँ पर हम लोगों ने लंच का ऑर्डर दिया है। तो इस तरह से यहाँ पर फ्रेशली फूड बनाया जाता है, और ये लकड़ी का आंच में बन रहा है। क्या बन रहा है? चिकन बन रहा है क्या? हाँ, चिकन बनेगा। और प्याज भुन जा रहा है। अच्छा, क्या चावल है, दाल हो गया, चावल बना हुआ। तो और क्या क्या मसाला डालते हैं इसमें? इसमें आदि, लहसुन, मिर्चा कूट के डालते हैं, जीरा, गोलकी सब। अच्छा, इसमें क्या बन रहा है दीदी? इसमें चावल चावल बन रहा है। और ज़्यादातर यहाँ पर आके लोग देसी चिकन ही खाते हैं, तो सर्व किया जाता है यही चिकन। तो जितेन भाई से ही मेरा मुलाकात हुआ। जितेन भाई ने यहाँ पर बोला है आने के लिए,
तो जितेंद्र भाई यहाँ का कांटेक्ट डिटेल भी एक बार बता दीजिए, अगर कोई आना चाहे आपसे आना कांटेक्ट चाहे तो मेरा फ़ोन नंबर है 7602052585। आप लोग यहाँ आइए, मेरा सामने एक तो टी स्टोर है, ये होटल है हम लोग का, देसी स्टाइल से खाना बनता है, साल का पत्ता में खिलाते हैं, आलू भुजिया रहता है, दाल रहता है, देसी मुर्गी रहता है और साथ में फिश भी रहता है, पनीर भी रहता है, बहुत ही अच्छा खाना बनता है। वो तो हम लोग खा के बताएंगे कि कितना अच्छा बनता है और आप लोगों को फीडबैक भी देंगे, और मेनू ऑलरेडी आप लोगों को दिखा दिया है। तो चलिए चलते हैं पहले फॉल्स की तरफ, उसके बाद आके हम लोग लंच करेंगे और आप लोगों को बताएंगे कि टेस्ट कैसा है। हाँ, हुड्रू में भी 700 स्टेप्स है। तो भाई कल तक तो मैं गूगल मैप के सहारे रांची घूम रहा था, बट थैंक्स टू हरिंदर जो मुझे आज घुमाने लाया है, तो मेरा गूगल बाबा आज यही है। हम लोग शायद 4 साल बाद मिल रहे हैं ना हरिंदर? 19 में मिले थे दिसंबर में, हाँ, जस्ट लॉकडाउन के पहले। और हरिंदर एक्चुअली लोकल है। अगर कोई लोकल आपको घुमाता है तो बात ही अलग होता है, क्योंकि बहुत ही अनजान प्लेस को आप अच्छी तरह से एक्सप्लोर कर पाते हो। तो थैंक यू हरिंदर मेरे लिए टाइम निकालने के लिए। भाई यहीं से ऑलरेडी आवाज़ सुनाई दे रहा है, इस तरफ है वाटरफॉल, मेरे पीछे आप देख सकते हैं। जोना फॉल्स में बिल्कुल नीचे तक जाने के लिए आपको 722 सीढ़ी नीचे उतरनी पड़ेगी और उतनी ही सीढ़ी आपको ऊपर चढ़ के भी आना होगा। जोना फॉल्स की इस रिवर का नाम है राधू रिवर और इसका टोटल हाइट है 43 मीटर या 141 फीट। इस खूबसूरत सा वाटरफॉल का मजा लेके वापस आ ही रहा था कि मुझे याद आया लेवल 2 की चुनौती मेरे लिए इंतजार कर रही है। और जैसे तैसे सीढ़ियां चढ़ने के बाद हम निकल पड़े अपने अगले पॉइंट सीता फॉल की तरफ। और जोना फॉल से सिर्फ 3.5 किलोमीटर दूर है सीता फॉल्स। सीता फॉल्स में एंटर करने के लिए आपको उनके रजिस्टर में अपना नाम और एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर एंट्री करनी पड़ेगी, और यहाँ भी आपको पार्किंग के लिए 15 रुपीज और एंट्री के लिए 10 रुपए पर पर्सन के हिसाब से पे करना पड़ेगा। जोना फॉल्स के बाद हम लोग आ गए हैं सीता फॉल्स में। अभी फॉल्स की तरफ ही जा रहे हैं और देखते हैं जाके कि ये सीता फॉल कितना खूबसूरत है। बरसात के दिनों में सीता फॉल्स और ज़्यादा खूबसूरत लगता है, नहीं तो अगर आप विंटर पे आते हैं या समर पे आते हैं तो इतना ज़्यादा पानी आपको नहीं मिलेगा। बरसात के सीज़न में कोई भी वाटरफॉल बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाता है, तो सीता फॉल्स भी आज देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। सुवर्णरेखा रिवर से निकलती है राधू रिवर, जो यहाँ सीता फॉल में आकर गिरती है। और सीता फॉल की हाइट है 43.9 मीटर या 144 फीट। सीता फॉल के आसपास फूड स्टॉल या दुकानें नहीं होने के वजह से टूरिस्ट आपको दूसरे फॉल के मुकाबले यहाँ थोड़ी सी कम मिलेगी, इसीलिए आपको यहाँ पर टाइम स्पेंड करने में भी काफी मजा आएगा। और अब समय हो चुका था लंच का, इसीलिए हम लोग फिर से चले जोना फॉल्स की तरफ, जहां पर हम लोगों ने फूड का ऑर्डर दिया था। तो ये देसी चिकन है ना, एकदम रेडी है बन के। तो हरेंद्र घर से खाना लेकर आया हम लोगों के लिए। क्या लेकर आया देखिए, क्या क्या हरेंद्र बताओ। आलू भाजा, तुम्हारे बंगाली में ये यहाँ पे आलू भुजिया बोलते हैं। आलू भुजिया और ये अचार।
आम का अचार, घर का अचार और ये पराठा। भाई वाह। और हम लोग जहाँ पर खाना का ऑर्डर दिए थे वहाँ पर इस तरह का पत्ते में परोसा जाता है। ये सकुआ का पत्ता है। क्या पत्ता है ये? सकुआ, हम लोग जैसे शीशम जो बोलते हैं ना, शीशम लकड़ी होता है। अच्छा, सकुआ बोलते हैं। सतुआ, सतुआ का पत्ता से सकुआ सकुआ का पत्ता। अच्छा, तो उसी से ये बनता है। पूरा नेचुरल। हाँ, एकदम नेचुरल। तो यहाँ आके एकदम नेचुरल नेचर के बीच में हम लोग खाना खा रहे हैं बेसिकली। भैया कहाँ गया? बस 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 बस, हाँ बस उतने ही। तो पहले अपना हरेंद्र का घर का खाना से ही स्टार्ट करते हैं। पराठा और आलू का भाजी। कैसा लगा आपको? भाई घर का खाना अच्छा ही लगेगा। अचार भी टेस्ट करो, घर का ही है। बढ़िया है हरेंद्र, थैंक यू। ये क्या दीदी, कौन सब्जी? आलू परवल दाल गोभी मिला हुआ है। अच्छा, बस बस आलू का भाजी। और ये है आज का लंच का मेन डिश, लकड़ी के चूल्हे में पकाया हुआ लोकल देसी चिकन। तो भाई लंच हो गया है और लंच काफ़ी अच्छा था। चिकन बहुत अच्छा बना था, एकदम नेचुरल तरीके से बनते हुए हम लोगों ने देखा। तो पत्ते पे हम लोगों को खाने के लिए दिया था, बहुत ही अच्छा था और खाना सच में अच्छा बना था। इस शॉप का जो डिटेल्स है ऑलरेडी आप लोगों को मैंने मेंशन कर दिया, फिर भी डिस्क्रिप्शन में मैं राइट डाउन कर दूंगा। और यहाँ पर गूगल पे, फ़ोन पे से भी आप पे कर सकते हो। ये आपका खाना बहुत बढ़िया था। ठीक है ना? और इसके बाद हरेंद्र गाइड करते हुए गांव और खेत के बीच से हमें लेकर चला था हुंड्रू फॉल की तरफ। जोना फॉल से हुंड्रू फॉल्स का डिस्टेंस है 22 किलोमीटर और रांची से डिस्टेंस है 46 किलोमीटर। और यहां भी आपको बाकी वाटरफॉल्स की तरह एंट्री के लिए 10 रुपए और बाइक पार्किंग के लिए 15 रुपीज पे करनी पड़ेगी। हुंड्रू फॉल्स में बिल्कुल नीचे तक जाने के लिए आपको क्रॉस करनी पड़ेगी 750 स्टेप्स। हुंड्रू फॉल्स है इंडिया का 34th हाईएस्ट वाटरफॉल और यहाँ पर सुवर्णरेखा रिवर आके हुंड्रू फॉल्स में गिरती है। और इस फॉल का हाइट है 98 मीटर या 322 फीट। और जहां पर कुछ लोग इस तरह से सीढ़ियों को चढ़ रहे थे, मेरी हालत कुछ इस तरह थी। अपने एनर्जी को बूस्ट करने के लिए मैं पीता हूं नींबू पानी और सूरज और हरेंद्र लेता है भुट्टा। और यहां पर आप कर सकते हैं जिप लाइन, जिसके लिए आपको पे करना पड़ेगा 1 वे 200 और 2 वे 300। और अब समय हो चुका था रांची वापस लौटने का, बट रास्ते में हम लोगों ने एक्सप्लोर किया एक गांव का छोटा सा मार्केट। चलो
मेरे लिए इस तरह का गांव का मार्केट का एक्सपीरियंस बिल्कुल ही नया था, इसलिए यहाँ से कुछ ना कुछ ट्राई करना तो बनता है। ये वाला क्या है? पकौड़ा, क्या चीज का पकौड़ा है? प्याज, प्याज का। और ये सब आलू चप। हाँ, और वो गोल वाला आटा और चीनी का। आटा और चीनी का है। अच्छा, क्या बोलते हैं इसको? गुल्लू? क्या बोलते हैं? गुल्ला, गुलगुल्ला। अच्छा, गुलगुल्ला और बोल। चीनी का बनता है। प्याज का? प्याज का बना रहा है। क्या लिया है? कितना रुपए का लिया है? 10 रुपए में। ये तो बहुत ज्यादा दे दिया। 10 रुपए में कितना? 10 रुपए का कच्चा प्याज भी इतना नहीं आएगा। 10 रुपए का प्याज का पकोड़ा खा के बता कैसा है? अच्छा है, खराब नहीं है। अच्छा है ना? तो ट्राई करवा एक। 100 तो और भी अच्छा होता। बढ़िया है। रांची में पहुंचने के बाद हम लोगों ने डिनर किया पंजाबी किचन से, जहां का एम्बियंस और खाना काफी बढ़िया है। यहां का गूगल मैप का लोकेशन मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है, आप लोग उसके मदद से भी यहां तक पहुंच सकते हैं। और ये है यहां का फूड मेनू, आप चाहे तो अपने रेफरेंस के लिए इसका स्क्रीनशॉट भी लेके रख सकते हैं। डिनर विनर करके हम लोग रूम पे वापस आ गए हैं। आज जहां पर हम लोगों ने डिनर किया वो है पंजाबी किचन, रांची का एक बहुत ही बेहतरीन रेस्टोरेंट है। तो 2 दिन से मैं रांची में हूँ, आज यहाँ पर गया था, बहुत ही अच्छा लगा। प्राइस भी ऑलमोस्ट रीजनेबल है बट थोड़ा सा हायर साइड है, बट उनका एक रूफटॉप रेस्टोरेंट है, काफी अच्छा है। हम लोगों ने वहां पर डिनर किया। तो आप लोग अगर रांची आते हैं तो ये रेस्टोरेंट भी कंसीडर कर सकते हैं। आज का वीडियो यहीं पर ही खत्म करते हैं दोस्तों। आज जो 3 पॉइंट्स हम लोगों ने घूमा है, जोना फॉल्स, सीता फॉल्स एंड होंडरू फॉल्स, इन तीनों फॉल्स में से आपको सबसे अच्छा कौन सा लगा ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, और मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं रांची सीरीज का नेक्स्ट ब्लॉग पे, तब तक के लिए गुड बाय।